वेलकम टू मोबाइल रिपेयरिंग ट्यूटोरियल। आज हम हवावी मैट 9 का एलसीडी चेंज करेंगे। ये है टूटा वाला मैट 9। ये नया एलसीडी है और अभी हमको ये फ्रेम से पुराना एलसीडी निकालना पड़ेगा। वो थोड़ा मुश्किल काम है। वो ग्लू डाला है एलसीडी का साइड में और नीचे सब। अभी ये हम टिनर लगा के निकाल रहे। देखो, ऐसा निकालना पड़ेगा। टिनर लगाए तो थोड़ा इजीली मिल जाएगा। और देखो, हम पहले फ्रंट कैमरा सब नहीं निकाला था, वो निकालना पड़ेगा। नहीं तो हम जो यूज़र उसका अंदर लगाते उसमें लग जाएगा। अभी देखो, फ्रंट कैमरा सेंसर दोनों हम निकाल दिया है। अभी ये ऐसा ऐसा गम निकाल के एलसीडी को फ्रेम से बाहर निकालना है। इतना इजी नहीं है। ये टिनर लगा दिया तो थोड़ा इजीली मिल गया। अभी ये फ्रेम को हम क्लीन करना है, सफाई करना है। और पुराने एलसीडी से ये स्पीकर का फिल्टर वो हम निकाल के नया में डालना है। अभी छोटा छोटा ग्लास पीस सब ये फ्रेम में है, वो हम एक एक निकाल रहे। ये फुल सफाई करना है, नहीं तो नया एलसीडी नहीं बैठेगा। बराबर बैठने के लिए फुल सफाई करना है। और ये ब्लैक का ये है ना, ये स्टिकर और दूसरा ये साइड में दो स्टिकर है। ये दो स्टिकर भी हम एलसीडी का साइड में लगाना है, नहीं तो एलसीडी का लाइट बाहर आ जाएगा। नया एलसीडी है ना, उसमें ये दो साइड में लगाना है ज़रूरी। और ये वीडियो का नीचे बाई मोबाइल रिपेयरिंग ट्यूटोरियल करके रहेगा। उसमें आप क्लिक किया तो आप ट्यूटोरियल चैनल में जाएगा। ट्यूटोरियल चैनल में बहुत ट्यूटोरियल वीडियोस है। सैमसंग, हवावी, सोनी, एचटीसी, आईफोन, ऐसा बहुत ब्रांड का ट्यूटोरियल वीडियोस है। ये सब आपको देख सकता है और उसको लाइक कर सकता है, उसको कमेंट कर सकता है, जो भी। और ये चैनल में ये एक सब्सक्राइब बटन है रेड कलर का, उसमें आप प्रेस कर दिया तो आप सब्सक्राइब हो जाएगा। सब्सक्राइब होने के बाद ट्यूटोरियल चैनल में जो आपको जो हम अपलोड करते हैं नया नया ट्यूटोरियल वीडियोस, वो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा।
फुल्ली क्लीन करना है, थोड़ा भी डस्ट फ्रेम में नहीं रहना चाहिए। मैं फिर बोल रहा वो नया एलसीडी अच्छे से बिठाने के लिए हमको ज़रूर सफाई करना है। टाइम लगता है, मुश्किल नहीं है, फिर भी करना है क्लीन। एक एक सर्विस सेंटर वाला वो सब क्लीन नहीं करता। फिर थोड़ा दिन का बाद एलसीडी सब ऊपर आ जाएगा। वो सब ये क्लीन नहीं किया तो ऐसा हो जाएगा। अभी हम फुल सफाई कर दिया है। अभी देखो नया एलसीडी का पहले थोड़ा सेट करने का है। पहले देखो वो वारंटी स्टिकर वो हम निकाल लें, मुझे तो उधर थिकनेस पड़ेगा, उतना थिकनेस नहीं रहेगा, फिर भी वो निकाला तो उतना नीचे जाएगा ना। एक स्टिकर का गैप भी नहीं रहना चाहिए। देखो ये एलसीडी का स्ट्रिप ये इधर चिपाना है। इधर चिपाना है। इधर फिक्स कर दिया है। अभी ये स्पीकर का फिल्टर ये हम इधर फिक्स करना है। थोड़ा ग्लू डाल दिया तो अच्छा है, क्यों बोले तो वो ये नहीं होता क्या, बाहर नहीं जाता, गिरता नहीं, इधर उधर नहीं जाता। अभी फ्रेम को हम ग्लू डाल रहे हैं। ये ग्लू का नेम है ये B7000 डाल सकते हैं, नहीं तो ET7000 डाल सकते हैं। ऐसे बहुत नेम से एकदम आ रहे, फिर भी मैं अभी यूज़ कर रहा है B7000। अभी फ्रेम का 4 साइड में भी लगाना है और थोड़ा नीचे डाला तो भी मुश्किल नहीं, क्यों बोले तो डिस्प्ले कभी भी ऊपर नहीं आना है। अभी हम ग्लू 4 साइड में भी लगा दिया है। अभी एलसीडी का वो फ्रेम है ना, वो स्पीकर का फिल्टर वो एलसीडी से बाहर आ गया, इसके लिए वो भी हम ग्लू डाल के फिक्स करेंगे।
थोड़ा ध्यान से फ्लो लगाना है, नीचे और ऊपर दो साइड में। भी हम वो फिक्स कर दिया उधर। भी स्ट्रिप ये होल का अंदर लगा के फिर देखो करेक्ट लगाना है, फ्रेम में बराबर चार तरफ देख के लगाना है। उसके बाद ऐसा क्लिप हम लगाना है। क्लिप बहुत टाइप क्लिप मिलता है, मेरे पास ऐसा वुडन क्लिप है। ये ऐसा चार तरफ लगाना है। ज़्यादा डालें तो मुश्किल नहीं है, ये 1 घंटा तक ऐसे ही क्लिप डाल के बिठाना है। फिर उसके बाद एक बार देखना है सब जगह पे बराबर है क्या नहीं है। उसके बाद अभी 1 घंटा में इधर रखेगा, उसको अभी कैमरा पॉज करें, उसके बाद निकालेंगे। अभी वेट फॉर 1 आवर। देखो 1 आवर हम रख दिया है। अभी उसका बाद क्लिप सब निकालना है। भी एक एक हम पहले निकाल दिया, वो सामान सब एक एक डालना है। पहले स्पीकर लगाया, लाउड स्पीकर, उसके बाद वो यूएसबी का छोटा बोर्ड लगा दिया। अभी बराबर लॉक में लगा के करना है। अभी एंटीना वायर लगा रहे, ऐसे ही एक एक स्पेयर लगाना है। हम थोड़ा वीडियो में देखो आप कैसा लगाता है। ये स्ट्रिप का कनेक्टर का ऊपर का शील्ड है, वो भी लगाना है। कोई सामान भूलना नहीं, सब लगाना है। हम जो सर्विस करता है, जो एक एक फ़ोन आता है, कोई फ़ोन में कुछ नहीं डाला रहेगा, अंदर सब निकाला रहेगा। क्या बोलता है क्या लगाता नहीं, क्या मालूम नहीं। अभी सब कंपनी लगाया, स्पेयर पार्ट्स अंदर लगाना है, वो ज़रूरी है। वो नहीं चाहिए सोचा तो मुश्किल है। सब नहीं लगाया तो जल्दी खराब होने के लिए चांसेस है।
काम स्लोली कर दिया तो फिनिशिंग मिलेगा। स्पीड में उधर उधर नहीं लगाए रहे, नहीं फिक्स हुआ नहीं रहेगा, इसके लिए स्लोली कर, मुश्किल नहीं। वो सेंसर का स्टेप है, वो नीचे लगाना था। ये फ्रंट कैमरा है। एक आदमी फ्रंट कैमरा डालने के लिए भूल जाता है। फोन हम फोन ओपन करने के बाद कैमरा नहीं रहेगा, ऐसे बहुत केसेस आया है। इसके लिए सब एक फ़ोन ओपन किया तो वो फ़ोन का सामान सब एक जगह पर रखना है, स्क्रू सब, तो मालूम पड़ेगा किधर किधर का है। एक एक सामान हम लगाने का टाइम भूल जाता है, हम तो ऐसे ही करते हैं। ये देखो स्ट्रिप सब लगा रहे हैं, कनेक्टर में फिक्स कर रहे हैं, लॉकिंग। ये सब जस्ट ऊपर रख के प्रेस कर दिया तो वो लॉक हो जाएगा। उधर एक शील्ड है, वो शील्ड लगा के उसमें एक स्क्रू लगाना है। स्क्रू लगा दिया। अभी ये कैमरा स्ट्रिप कनेक्टर को ऊपर लगाने का शील्ड है, इसका दो साइड में स्क्रू है, स्क्रू दोनों हम डालना है। ये कैमरा का पास में रहता स्क्रू को मैग्नेटिक एक्शन नहीं रहेगा, तो हम अभी डाला स्क्रू मैग्नेट वाला है, वो हम निकालना पड़ेगा। निकाल के दो स्क्रू अभी उसमें मैग्नेटिक अट्रैक्ट नहीं करता, मैग्नेट डाल दिया तो भी वो पकड़ता नहीं, ऐसे स्क्रू है दो, वो प्योर क्या नहीं है, मेटल नहीं है। वो दो स्क्रू हम उधर लगाना है। ये दो स्क्रू हम इधर लगा रहे। ओके, वो डालने के बाद काम हो गया। ओके, बाय बाय।